बाप रे, अरे बाप रे, नदी है ना अंदर में, पाइप है, समझ में नहीं आ रहा लीक हो रहा है ना क्या है ना। ये अंदर से पानी निकल रहा है ना, अंडरग्राउंड वाटर है क्या शायद। वो ये तो डांसिंग कर रहा है अरे बाबा, डांसिंग पानी है तो, डांसिंग वाटर। अभी साइलेंट हो गया, ऐसे वायलेंट हो रहा है। वाह, पूरा शांत हो गया दोस्तों, ये देखिए तो नॉर्मल हो गया। सारा दिन में फिर से हो जाएगा बराबर। अभी देखना फिर से स्टार्ट होने वाला, वो देखिए वो देखिए वो देखिए, स्टार्ट होने वाला है अभी।